بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج میں موجود ہوں انڈیا سٹی کے پلیٹ فارم پر. میرا نام ہے سکاتی اور میرے ساتھ جو ہمارے گیسٹ موجود ہیں میں ان کے بارے میں تھوڑا سا انٹروڈکشن کراتی جاؤں. سر محمد عمر نذیر عمر نذیر صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ براڈ کاسٹر بھی ہیں, ٹرینر بھی ہیں اور اسسٹنٹ پروفیسر کی طور پر بھی سرو کر رہے ہیں ڈفرنٹ یونیورسٹیز میں, ایس سی ڈبلیو میں, فیجل میں. اور آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے ہم لوگ بہت انٹرسٹنگ سا ٹاپک ہے ہمارا, ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے. ہم اسی حوالے سے سر سے بات کریں گے. اور سب سے پہلے میں سر ویلکم کرتی ہوں آپ کا اپنے شاید. جی صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اگر آپ اپنا مائک ذرا چیک کر لیں. آپ کی آواز کم ہے. آپ کی آواز کم ہے. اب ٹھیک ہے آواز میری؟ السلام علیکم سر, اب آپ کا آواز آ رہی ہے میری؟ جی بیٹا, مجھے اب آپ کی آواز آ رہی ہے. اوکے سر, میں آپ کو اپنے شو میں ویلکم کرتی ہوں اور ہم اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا آج کا شو. جی سب سے پہلے سر, ہم سب کو پتا ہے کہ ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے ہمیں بہت سے پرابلمس کو فیس کرنا پڑتا ہے, خاص طور پہ اسٹوڈینٹس کو بہت سارے پرابلمس کو فیس کرنا پڑتا ہے. پیپر اگر کر رہے ہیں ہم لوگ, کوئی ٹیسٹ دے رہے ہیں تو اس میں ہمیں پرابلمس پڑتا ہے, ٹائم مینج نہیں ہو پاتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں سوچتی ہوں ایک بات کہ جتنے بھی لوگ جنہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے ان کے پاس بھی دن میں 24 گھنٹے ہی تھے, اور ہمارے پاس بھی دن میں 24 گھنٹے ہی ہوتے ہیں اور ہمارے پاس ہمارے روٹین کے کام جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. تو انہوں نے کس طرح سے اپنے ٹائم کو مینج کیا ہوگا کہ انہوں نے اتنا اچھے سے کام کیا دنیا میں اور ان کا نام آج بھی زندہ ہے. تو سر سب سے پہلے میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں کہ بیسیکلی ٹائم مینجمنٹ ہے کیا چیز؟ بنیادی طور پر آپ نے پروگرام کا باضابطہ آغاز کیا اور پہلا کوسچن پٹ کیا, اور بڑا امپورٹنٹ کوسچن آپ نے رکھا ہے. کامیابی اور ناکامی کی جو بیسٹ ڈیفینیشن ہے وہ ٹائم مینجمنٹ میں چھپی ہوئی ہے. آپ دیکھیے کہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو ناکام لوگ بھی کرتے ہیں اور کامیاب لوگ بھی کرتے ہیں, لیکن ناکام لوگ جو ہیں وہ اس لیے ناکام ہوتے ہیں, کامن ہے کہ دونوں ہی ایک ٹاسک کرتے ہیں, اور کامیاب اس لیے کامیاب ہو جاتے ہیں یہ کہلاتے ہیں کیونکہ وہ ٹائم پہ کر لیتے ہیں, جبکہ جو ناکام کہلاتے ہیں کام وہ بھی وہی کرتے ہیں لیکن وقت گزرنے کے بعد کرتے ہیں. سو آپ کی نیک نامی اور آپ کی جو بدنامی ہے وہ اس فلسفے کے پیچھے چھپی ہوئی ہے کہ آپ کس طریقے سے اپنے آپ کو مینج کرتے ہیں. جو ٹاسک ڈیفائن ہے ان ڈیفائن کیے ہوئے ٹاسک کو اس خرگوش کی طرح لیتے ہیں جو اپنی منزل کے قریب پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کچھ دیر سستا لوں اور اس کے بعد جو ہے ابھی تو کچھ بہت دور ہوگا اور میں اپنی منزل پہ پہنچ ہی جاؤں گا تو میں تھوڑی دیر سستا لوں. تو بنیادی طور پر کچھوے اور خرگوش ہی کی کہانی ہے ہماری زندگیوں میں بھی, کہ کچھ لوگ کچھوے کی چال چلتے ہیں اور کچھ لوگ خرگوش کی طرح جیتے ہیں. تو اس کے اندر بیسیکلی جو چیز ان ٹائم ہو جائے وہ آپ کو مینٹلی ریلیکس کر دیتی ہے, آپ ذہنی طور پر آسودہ ہو جاتے ہیں, اور جب آپ وہی کام وقت گزرنے کے بعد کرتے ہیں تو آبویسلی وہ کام تو پھر بھی ہو ہی جاتا ہے لیکن وہ آپ کے لیے باعث شرمندگی ہوتا ہے اور وہ آپ کے لیے کسی نہ کسی صورت میں ذہنی دباؤ کا باعث بھی بنتا ہے.
और आप और मैं या जितने भी लोग इस इल्मी सिटी के पोर्टल पे हमें सुनते हैं या सुन रहे हैं, वो भी इस चीज को एनालाइज कर सकते हैं कि किस तरह से टाइम मैनेजमेंट हमारी रोजमर्रा जिंदगी में एक अहम किरदार अदा करती है। टाइम मैनेजमेंट अगर जॉब प्लेस पे की जाए, वर्क प्लेस पे की जाए, उसकी अपनी अहमियत है। आपने एग्जाम्स का हवाला दिया, उसकी अपनी एक अहमियत है। और हद तक कि पर्सनल लाइफ के अंदर भी आपको टाइम मैनेजमेंट का ख्याल रखना पड़ता है। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपके पूरे के पूरे 24 घंटे ही डिसऑर्डर का शिकार हो जाते हैं, एक बेजाबतगी का शिकार हो जाते हैं। और अगर थोड़ी सी तवज्जो कर ली जाए और थोड़े से मामला को डिफाइन कर लिया जाए, प्रायोरिटाइज कर लिया जाए, अपनी तरजीहात को है डिफाइन कर लिया जाए, तो बहुत सारे मामला में आसानी होना शुरू हो जाती है। और वो आसानी ना सिर्फ हमें जहनी तौर पर आसूदगी और रिलैक्स रखती है, बल्कि हम बहुत सारे ऐसे काम मजीद कर सकते हैं जो हमारे ख्याल या हमारे मनसूबाबंदी का कहीं ना कहीं हिस्सा होते, लेकिन हम रूटीन में नहीं कर पाते। तो बुनियादी तौर पर वक्त को मैनेज करना एक आर्ट है, एक स्किल है। जो लोग इस आर्ट और स्किल को मैनेज कर लेते हैं, बुनियादी तौर पर वो जिंदगी में कामयाबी के सफर पे गामजन हो जाते हैं। और जो इस हुनर को देर से सीखते हैं, जाहिर है कि फिर कामयाबी या एक जो भी एक लेवल ऑफ अचीवमेंट है वो उन्हें देर से मिलता है। मैं आपको थोड़ी सी इसी बात को लिंकअप करता हूँ। हम जैसे ही होश संभालते हैं, शऊर बेदार होता है और इंसान मामलात को समझना शुरू करता है, तो उस समझने के अंदर, उस शऊर के बेदार होने के अंदर वक्त का बड़ा अमल दखल होता है। एक बात एक वक्त पर बहुत आसान होती है लेकिन समझ ही नहीं आती, वही बात किसी और टाइम फ्रेम में की जाती है तो वो बहुत मानी खेज हकीकत बन के सामने आ जाती है। तो बुनियादी तौर पर वक्त की कदर करना ऐसे ही है जैसे जिंदगी की कदर करना, और वक्त को मैनेज करना ऐसे ही है जैसे जिंदगी को मैनेज करना। तो जो लोग वक्त को बेहतर तरीके से मैनेज करना सीख जाते हैं, वो जिंदगी को बेहतर तौर पर मैनेज करना सीख जाते हैं। और जो लोग वक्त के साथ अपने आप को मैनेज नहीं करते, आप उनकी फैमिली लाइफ भी डिस्टर्ब देखेंगे, आप उनकी प्रोफेशनल या कारोबारी जिंदगी भी मुतासिर होती हुई देखेंगे, और आप उनकी जो लोगों के साथ एक लेवल ऑफ कमिटमेंट है उसके ऊपर भी उसके असरात मुरतब होंगे कि लोग आपको फिर आपके कमिटमेंट के साथ डील करते हैं कि आप अपनी क्या पहचान दुनिया को देते हैं, और फिर दुनिया आपको आपकी उसी पहचान के साथ लेती है। तो दूसरी बात इम्पोर्टेंट यहाँ पे ये भी कि शऊर आ गया, अकल आ गई और आपने मामला फहमी के अंदर कदम रख लिया। अब आप अगर अपनी प्रायोरिटीज ही डिफाइन नहीं कर पाते, आप अपनी तरजीहात के अंदर ही क्लियर नहीं है, तो आप कभी भी जिंदगी में अपने ख्वाबों को तकमील का रंग नहीं दे सकते। आप बहुत सारी हसरतें दिल में रखते हैं, बहुत सारी ख्वाहिशात आपके जहन और आपके अंदर ही पनप रही होती हैं, लेकिन क्योंकि आपने उनके लिए कुछ मेहनत नहीं की होती, तो वो ख्वाहिशें हसरतें आपके अंदर ही अंदर दम तोड़ना शुरू कर देती हैं, और आप एक रवायती सी जिंदगी, एक अमूमी सी जिंदगी जीना शुरू कर देते हैं। अगर मैं और आप और वो बहुत सारे लोग जो हमें इस वक्त सुन रहे हैं, हम सबके बहुत से ख्वाब हैं, हम सबकी बहुत सारी आरजुएं हैं, हम सब बहुत कुछ सोचते हैं अपनी जिंदगी में अचीव करने के बारे में। अपनी जिंदगी में हम सब बहुत सारे अजायम रखते हैं, बहुत सारे हमारी ख्वाहिशात हैं जिन्हें हम चाहते हैं कि काश हम ऐसा करें। और अगर हम वाकई चाहते हैं कि वो काश से निकल के हकीकत में डल जाएं, तो फिर हमें काश की बजाय अपने आप को उस इम्तहान के लिए तैयार करना है जिस इम्तहान के बाद हम अपनी उस चाहत को हासिल कर सकते हैं, अपनी उस ख्वाहिश को पाया तक मील पहुंचा सकते हैं। मैंने बहुत अरसा पहले एक किताब का टाइटल पढ़ा, मेरे एक उस्ताद थे जो पंजाबी पढ़ाते थे, तो उनकी किताब थी बेसिकली वो एक
चैनल पे खबरें पढ़ा करते थे, न्यूज़ एंकर थे, उर्दू चैनल था, और साथ ही साथ वो पंजाबी अदब पढ़ाते भी थे। उनकी एक किताब थी, ताबीरें जो ख्वाब हुई, ख्वाबों को ताबीर मिलती है। आप ये टाइटल सुन के हैरान होंगे कि ताबीरें जो ख्वाब हुई, तो मेरे ख्याल में हम जिंदगी में बहुत सारे ख्वाब देखते हैं और हम बहुत सारे जज्बे रखते हैं और हम बहुत सारे कामयाब लोगों को देखकर अपने आप को विजुअलाइज करना शुरू करते हैं कामयाबी पर, लेकिन हम एक्चुअली इतना उस ख्वाहिश के लिए वर्क नहीं करते, इतनी उस ख्वाहिश की तकमील के लिए जदोजहद नहीं करते, मेहनत नहीं करते, और वो हमारे अंदर ही हमारी ख्वाहिशात दम तोड़ना शुरू कर देती हैं। मेरे ख्याल में अगर हम जो है अपनी ख्वाहिशात को, अपनी तरजीहात को मैनेज करना शुरू कर दें और उनके लिए हर गुजरते दिन के साथ थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दें अपनी जात के हवाले से, उस ख्वाहिश की तकमील के हवाले से, तो कतरा कतरा दरिया बनता है। और इसी तरह अगर कतरा कतरा दरिया बनता है, तो इसी तरह हर गुजरते दिन के साथ हम अपने अज्म, अपने मकसद, अपनी ख्वाहिश, अपने ख्वाब को पा सकते हैं। मसला असल में यह है कि हम अपने ख्वाबों को भी ख्वाबों में भी वाजे नहीं होते, अपने मकासद में भी वाजे नहीं होते, और बहुत सारी चीजें अपने जहन से अमली शक्ल में नहीं ला पाते। उसकी एक बड़ी वजह ये होती है कि हम एट द एंड ऑफ द डे ये कहते हैं दिन के अख्ताम पर, काश कि मुझे थोड़ा सा वक्त मिलता तो मैं ये कर लेता, ये मैं कर लेती, काश कि ऐसा भी हो जाता। तो अगर हम अपनी प्रायोरिटीज को डिफाइन कर लें और उन डिफाइन की हुई प्रायोरिटीज में थोड़ा थोड़ा भी एड ऑन करें, कोई भी कामयाबी एकदम से नहीं मिलती, उसके लिए मेहनत करना पड़ती है, और फिर शब रोज मेहनत के साथ हम अपनी कामयाबी की तरफ बढ़ते हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम स्टेप बाय स्टेप मूव करें, बहुत ज्यादा ना कर सकते, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, लेकिन थोड़ा थोड़ा तो हम कंट्रीब्यूट करें अपने उस मकसद के हसूल के लिए। वो मेरी मेरा कोई स्किल सीखने के हवाले से हो सकता है, वो मेरा किसी खास मुकाम पे पहुंचने के हवाले से हो सकता है, वो मकसद मेरा किसी टेंजिबल या किसी मटेरियल गोल को अचीव करने के हवाले से हो सकता है, वो मेरा बैंक बैलेंस के हवाले से कोई मकसद हो सकता है। तो अगर इन तमाम मकासद या मेरा कोई ट्रैवलिंग का कोई ऑब्जेक्टिव हो सकता है, हम में से कितने लोग हैं जो ट्रैवलिंग के हवाले से सोचते हैं लेकिन ट्रैवल ही नहीं कर पाते, या उनके यहाँ वक्त आड़े आ जाता है, या कभी कभार माली मुश्किलात तो सामने आ जाती हैं, तो वो इसके बावजूद कि वो सैर करना चाहते हैं, वो जिंदगी को भरपूर जीना चाहते हैं, वो जिंदगी में वो तमाम आसाइशों को हासिल करना चाहते हैं जिनको वो सोच सकते हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि जो चीजें सोची जा सकती हैं, जो ख्यालात या जो भी मकासद इंसान के वहमो गुमान में आ सकते हैं, यकीनन अगर वो जहन में आ सकते हैं तो वो हकीकत में वकूफ पजीर भी हो सकते हैं। हमें क्या करना है कि हमें अपने उन ख्वाबों, ख्यालों और अपने मकासद को डिफाइन करना है, उन पे यकीन करना है, और फिर इस यकीन के साथ उनके हसूल के लिए कोशिश करनी है कि यकीनन ये हम अटेन कर लेंगे, हासिल कर लेंगे, और फिर अपनी जिंदगी की जो टाइमलाइन है उसको सामने रखते हुए अपने लाइफस्टाइल को इस तरीके से शेप अप करना है, इस तरीके से मैनेज करना है कि हम जो ख्वाब रखते हैं, जो ख्याल रखते हैं, उनको हम हासिल कर सकें। तो पहले सबसे पहले जरूरी है कि हम अपनी तरजीहात, अपने मकासद, जो मेरा ख्वाब है, मेरा ख्याल है, उसे मैं डिफाइन कर लूं। और डिफाइन करने का एक अंदाज ये भी है कि आप अपने मकासद लिखना शुरू कर दें, आप एक डायरी रखें अपने पास, अपनी चीजों को लिखना शुरू करें। लिखने से आप अपने आप को एक वेकअप कॉल देते हैं, वो वेकअप कॉल जो आपको सोने नहीं देती। मेरे उस्ताद मुकर्रम कहा करते थे कि बहुत सारे लोग बंद आंखों से ख्वाब देखते हैं, नींद के आलम में ख्वाब देखते हैं, और बहुत सारे लोग खुली आंखों से ख्वाब देखते हैं। तो जो खुली आंखों से ख्वाब देखे जाते हैं वो इंसान को सोने नहीं देते,
वो इंसान की डिजायर नहीं होते बल्कि बर्निंग डिजायर होते हैं, और बर्निंग डिजायर वो ख्वाहिश ख्वाहिश होती है जो आपको चैन नहीं लेने देती, जो आपको हर वक्त मोटिवेटेड रखती है, जो आपको पुरअज़्म रखती है अपने मकसद के हसूल के लिए। और अगर वाकई हमारा मकसद जेन्युइन है, वाकई हम क्लियर हैं अपने ऑब्जेक्टिव और अपनी तरजीहात के साथ, तो यकीनन हम उन तरजीहात को अपनी जिंदगी में होता भी देख सकते हैं, और वो यकीनन हमारी जिंदगी में एक खुशगवार तजर्बे की शक्ल में हो भी सकते हैं, और सिर्फ उसी वक्त जब हम अपनी जिंदगी को समझना शुरू करें, अपनी स्ट्रेंथ अपनी वीकनेसेस को जानना शुरू करें, और इसके साथ ही साथ अपनी ऑब्जेक्टिविटी को अचीव करने के लिए स्टेप बाय स्टेप मूव करें। एक लेट्स से किसी ने सीएसएस का मकसद जिंदगी में रखा हुआ है कि कोई चाहता है कि मैं सीएसएस का इम्तिहान पास करूं, या एक ख्वाहिश है कि मुझे सीएसएस करना है और अपनी काबिलियत का लोहा मनवाना है, तो ये एक मकसद हो सकता है। इस मकसद के लिए मैं और आप, या वो जो लोग जो भी हमें सुन रहे हैं जो इस तरह का कोई अज्म रखते हैं, कोई किसी का अज्म एमबीबीएस करना हो सकता होगा, किसी का अज्म इंजीनियरिंग करना होगा, किसी का अज्म कामयाब डिजाइनर बनना मकसूद होगा, कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाह रहा होगा, तो इस सब के लिए एकेडमिक ग्रेड तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन इन एकेडमिक ग्रेड्स के साथ हमें वो लाइफस्टाइल, वो अपने अंदर एक मैनेजमेंट भी लेके आनी है, ताकि हम प्रोफेशनली उस मकसद की तरफ मूव करें और अल्टीमेटली अपनी उस मंजिल को हासिल कर लें। कब्रिस्तान भरा पड़ा है उन तमाम लोगों से जिनके पास बहुत बड़े मकासद थे, लेकिन वो ख्वाबो ख्याल की हद तक ही थे, उन्होंने कभी उनके लिए अमली इकदामात नहीं किए, या कतरा कतरा जुज बाय जुज अपने उस मकसद के हसूल के लिए आगे नहीं बढ़े, तो देखें वो आज कब्रिस्तान की जीनत है। मैं और आप अपनी टाइमलाइन में जी रहे हैं, मुझे और आपको मालूम है कि हम पाकिस्तान में रहते हैं, और एक जनरल कंसेंसस है अगर हमारी फिटनेस अच्छी है, हमारा लाइफस्टाइल इफेक्टिव है और हम एक हेल्दी लाइफस्टाइल जी रहे हैं, तो हम एक अच्छी जिंदगी, एक एवरेज जिंदगी तो पाकिस्तानी की 55 साल की है ना, तो अगर हेल्दी लाइफस्टाइल है तो आप 60 ईयर्स भी जी सकते हैं, आप 70 साल जिंदगी भी जी सकते हैं, और अगर आपको अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती और आपको फिटनेस दे तो आप एक 70 साल जिंदगी से ज्यादा जिंदगी भी पा सकते हैं, लेकिन 70 साल की जिंदगी में वो काम नहीं किए जा सकते जो 30 साल की उम्र में किए जा सकते हैं, 30 साल की उम्र में वो काम नहीं किए जा सकते जो 18 साल की उम्र में या कम उम्र की जिंदगी में जो अल्लाह ताला इंसान को हाफजा अता करते हैं उसके साथ मैनेज किए जा सकते हैं। सो हमें जैसे ही मैंने गुफ्तगू के शुरू वाले पार्ट में कहा कि शऊर और अकल के इस्तेमाल का ताल्लुक है टाइम मैनेजमेंट से, जब हमें अल्लाह ताला शऊर दे दे और हम वाकई अक्ल सलीम इस्तेमाल करें और अपनी इनर को समझना शुरू कर दें, हम अपनी जिंदगी में कहाँ खुद को देखना चाहते हैं, अपनी जिंदगी से क्या हासिल करना चाहते हैं, और ये बड़े गोल हो सकते हैं ना कि हम जिंदगी में खुद को कहाँ देखना चाहते हैं, कहाँ जाना चाहते हैं, क्या हासिल करना चाहते हैं, लेकिन इसी तरह उन बड़े गोल्स को छोटे छोटे गोल्स में डिवाइड किया जा सकता है। एक बड़ा गोल जो आपने जिंदगी के 35 बरस में अचीव करना है, वो 34वें बरस में एफर्ट करने से तो नहीं हासिल होगा, उसके लिए पीछे एक जहद मुसलसल दरकार है, फिर उसके पीछे आपको बहुत सारे इम्तहान से गुजरना है, फिर आप जिंदगी के 34वें से 35वें बरस में वो कामयाबी समेट सकते हैं। सो हमें थोड़ा सा स्टेटिस्टिकल होके थोड़ा सा क्लैरिटी के साथ मूव करना चाहिए, और हम पाकिस्तानी बड़े ही चालाक लोग हैं, हम हर चीज अल्लाह पे डाल देते हैं, हम कहते हैं जी इंसान को तो एक लम्हे का नहीं पता कि अगले लम्हे इसके साथ क्या होगा, तो आप प्लानिंग की बातें कर रहे हैं, आप टाइम मैनेजमेंट की बातें कर रहे हैं, तो आपको पता है कि आप अगला सांस ले सकते हैं, तो टाइम मैनेजमेंट के हवाले से मैं ये, हमने टाइटल इसका रखा है टाइम मैनेजमेंट इज बेसिकली लाइफ मैनेजमेंट, तो अल्लाह ताला ने इंसान को अकल दी है, उस अकल को इस्तेमाल करते हुए इंसान अगर थोड़ा सा मनसूबाबंदी के साथ चले, मैनेजमेंट के साथ चले, तो इंसान जिंदगी में बड़े से बड़े मकसद को हासिल कर सकता है और बड़ी सी बड़ी कामयाबी को समेट सकता है। सिर्फ और सिर्फ हमें करना यह है कि हमें अपने आप को जानना है, अपने
जानने के बाद अपने ख्वाब सामने रखने हैं। हम में से बहुत सारे लोग अपने ख्वाब लोगों के साथ शेयर नहीं करते, उनमें इतनी जुरत नहीं होती। अगर आप अपने ख्वाब दूसरों के साथ शेयर नहीं करने की जुरत रखते तो एटलीस्ट अपने ख्वाब अपने सामने तो रखें, उन्हें तहरीरी शक्ल में अपने बेडरूम के करीब डायरी में रखें, लिख के रखें। आप अपने रूम में एक नोटिस बोर्ड बनाएं जहां पे अपने करने के काम लिख के रखें कि इस महीने में मैंने ये 3 काम करने हैं, इस दिन मैंने ये 2 काम करने हैं। अगर आप अपने इन टास्क को डिफाइन करेंगे, अपनी ऑब्जेक्टिविटी क्लियर करेंगे और आप लोगों से अपने मिलने को बामकसद बनाएंगे, मुख्तलिफ जो इवेंट्स हम अपनी जिंदगी में अटेंड करते हैं उन्हें जस्ट फॉर द सेक ऑफ फन ना करें, बल्कि उन्हें अपनी जिंदगी के असल मकसद की तरफ एक इकदाम, एक स्टेप समझे, तो हर हैपनिंग हमें अपने मकसद की तरफ लेके जा रही होती है। हर वाकया, हर मुलाकात, हर इम्तहान हमें हमारी नेक्स्ट मंजिल की तरफ लेके जा रहा होता है। और एक शेर है, हालात करते हैं परवरिश बरसों, हालात करते हैं परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो हिफ्सा, मैंने कोशिश की है कि मैं थोड़ा सा एलेबोरेट कर सकूं टाइम मैनेजमेंट वर्सेस लाइफ मैनेजमेंट, और मैंने बड़ी कोशिश की है एग्जाम्पलीफाई करके और एग्जाम्पल भी दे के कोशिश की है, और हम तवक्कल भी रखें अल्लाह के ऊपर, लेकिन साथ ही साथ हमें प्लानिंग करनी भी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने हम जो दुनिया है ये कैलकुलेटेड अंदाज में पैदा की है, तख्लीक की है। हर चीज अपने टाइम पे चल रही है, सूरज वक्त पर तलू होता है, सूरज वक्त पर गुरूब होता है। जब कायनात का जरा जरा वक्त का मुकय्यद है, वक्त के अंडर चलता है, तो हम इंसान जो कि अल्लाह ताला के खलीफा हैं, नायब हैं, हमें भी इसका बेहतरीन इस्तेमाल करना चाहिए, और वो ख्वाहिशात जो हमारे दिल में, हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं अटकती हैं, कहीं ना कहीं वो अपनी जगह बनाती हैं, और अगर हम मेहनत करें और तो यकीनन अल्लाह ताला की मदद भी शामिल हाल होगी, और हम लम्हा ब लम्हा, दिन ब दिन और साल हा साल अपने उस मकसद को यकीनन पा सकते हैं। ऐसा कोई थैंक यू सो सवाल मच है तो सर। आप सवाल भी कर ऐसा कोई सकते सवाल है तो आप सवाल भी कर सकते। बहुत अच्छे से आपने हर चीज जो है वो हमें क्लैरिफाई कर दी। अगर मैं आपकी पूरी डिस्कशन को अच्छा, वफा बतूल ने बयान हमसे करना एक चाहूँ सवाल तो किया मुझे जो है, समझ आया अच्छा कि वफा बतूल ने हमसे एक सवाल किया है कि हम टाइम मैनेजमेंट कैसे करें। अच्छा जी, जिस तरह हम अपना होमवर्क लिखते हैं ना, या स्कूल में जब थे तो क्लास वर्क लिखा करते थे या क्लास वर्क होमवर्क लिखा करते थे, लिखा करते थे तो इसी तरह से तो इसी तरह अगर से मैं और आप मैं और आप अपनी जो करने के अपने काम जो है, करने के काम है दिन में 24 घंटे दिन अल्लाह में ताला हमें चौबीस देते घंटे अल्लाह हैं, ताला हमें देते हैं और उन 24 घंटों के चौबीस अंदर घंटों हम के अपनी अंदर चीजों हम को अपनी डिफाइन चीजों को करें और डिफाइन लिखना शुरू करें कर और दें, लिखना शुरू कर दें और एक और एक मुनासिब मेजरमेंट के साथ चीजों को लेके चलें। ये ना हो कि हम जैम पैक्ड चीजें लिखना शुरू कर दें कि 9:05 पर मैंने ट्रेवल करना है, 9:15 पे मैंने मीटिंग करनी है, 9:21 पे मैंने मीटिंग खत्म करनी है। ये जो है अच्छी कैलकुलेशन नहीं है। हमें जो भी चीजें हम प्लान करें उसमें कुछ मार्जिन रखें। देखिए, जब हम ट्रेवल करते हैं तो ट्रेवलिंग टेक्स टाइम, फिर हम अपने रोड्स, अपने रूट्स से भी वाकिफ होते हैं कि हम किस इलाके में रहते हैं, यहाँ पे ट्रेवलिंग करते वक्त किस किस्म की मुश्किलात का सामना किया जा सकता है। तो आप एक कैलकुलेटेड टाइम मार्जिन रखें, और बल्कि उस कैलकुलेटेड टाइम मार्जिन से भी 2-4 मिनट की गुंजाइश रखें, और इस तरीके से अगर हम चलें तो, और अपने दिन के आगाज में, और मैंने देखा कि बहुत सारे लोग एक दिन पहले, जो मींस के कल 10 दिसंबर है, तो 10 दिसंबर को जो मैंने अपने काम करने हैं मैं उनकी एक लिस्ट बना लूं। बड़ा ये खूबसूरत कॉन्सेप्ट है, थिंग्स टू डू लिस्ट। आप एक फोल्डर रखें, वैसे तो ये सारी चीजें आजकल सेलफोन में भी मुमकिन है, सेलफोन हमें ये सहूलत देता है कि हम बहुत सारी चीजें सेलफोन के जरिए मैनेज कर सकते हैं। सेलफोन के अंदर बहुत सारी एप्स हैं जो हमारी हेल्प करती हैं, जो हमें एक डायरी
की शक्ल में भी हेल्प कर सकती हैं, नोट पैड की शक्ल में भी। लेकिन अगर आप नोट पैड या डायरी है आपके पास ऐसा कोई सेलफोन नहीं भी है तो आप एक छोटी सी डायरी अपने पास रखें और हर गुजरते दिन के साथ और हर आने वाले दिन की प्लानिंग के साथ अगर हम चलें कि मैंने इस दिन फलां शख्स से मिलना है, मेरी मुलाकात है, मैंने फलां लेक्चरर अटेंड करना है, मैंने इस दिन डॉक्टर की अपॉइंटमेंट रखी है, मैंने डॉक्टर से मिलना है, खुदा ना खासा कोई प्रॉब्लम हो, या मैंने अपनी जो यूटिलिटी बिल्स हैं फलां डेट को इतने बजे मेरे पास वक्त है तो मैंने ये चीजें मैनेज करनी है, और मैंने अपने जो लर्निंग टास्क हैं वो इस तरह से मैनेज करने हैं। हम लाहौर में रहते हैं, बहुत सारी एक्सपोज भी होती हैं, एग्जीबिशंस भी होती हैं, बहुत सारे लिटरेरी इवेंट्स भी होते हैं। लाहौर दुनिया का दूसरा बड़ा शहर है जहां सबसे ज्यादा अदबी तकरीबात, एग्जीबिशंस, फेस्टिवल्स होते हैं और इल्मी गेट टुगेदर्स होती हैं। तो हम अपनी प्रायोरिटीज डिफाइन करें, किस किस्म के लोगों से मैंने मुलाकात करनी है, कौन से लोग कहाँ पे आ रहे हैं जिनसे मिलना मेरा प्रोडक्टिव हो सकता है, हम उन्हें स्केड्यूल करें, अपने वीकली प्लान बनाएं, अपने मंथली प्लान बनाएं। जिस तरह हम अपना एक रूटीन में जो हमारा एक स्टडी सिस्टम है, हमारा मैट्रिक है, फिर इंटर है, या ए लेवल्स है, ओ लेवल है, या फिर ग्रेजुएशन है, ये चीजें एक सीक्वेंस में है। अगर ग्रेजुएशन है तो वो सेमेस्टर सिस्टम है, 8 सेमेस्टर है, पहले सेमेस्टर में करने के काम भी डिफाइन होते हैं, उसकी कोर्स आउटलाइन मिली होती है। अगर इसी तरह हम अपनी कोर्स आउटलाइन अपनी जिंदगी की डिफाइन करना शुरू कर दें कि मुझे जिंदगी के इस दौर में ये चीजें करनी है क्योंकि ये मेरा शौक है, ये मेरा मशगला है, ये मेरी हॉबी है, और ये चीजें मैं जिंदगी में स्पोर्ट्स करनी है, मुझे सेल्फ ग्रूमिंग के सेशंस लेने हैं, मुझे सीवी राइटिंग के ऊपर सेशन अटेंड करना है। बहुत सारी चीजें तो यूट्यूब आपको प्रोवाइड कर देता है, बहुत सारी लर्निंग टूल्स एंड लर्निंग स्किल्स हमें इल्मी सिटी प्रोवाइड कर देता है, और बहुत सारी चीजें हम अपने इंटरेस्ट और टेस्ट की बुनियाद के ऊपर सर्विंग करते हैं गूगल के ऊपर या यूट्यूब के ऊपर। तो हम अगर से डिफाइन करना शुरू कर दें और अपनी चीजों को मैनेज करना शुरू कर दें तो यकीनन हम बड़े अच्छे तरीके से अपनी प्रायोरिटीज को, अपनी चीजों को मैनेज कर सकते हैं। जरूरत सिर्फ इस चीज की है जी, इस सवाल को भी लेते हैं गुलाम साबिर के सवाल को, तो जरूरी चीज जो है हमको ये पता होता है कि नमाज फायदा देती है, लेकिन हम नमाज की किसी से भी पूछे ना तो वो आ कहेगा कि नमाज दीन का स्तून है, नमाज के ये फायदे हैं, नमाज के वो फायदे हैं, नमाज बुराइयों से रोकती है, नमाज इंसान का ताल्लुक अपने मालिक से जोड़ती है। ये बातें उस वक्त तक महज बातें रहेंगी जब हम इससे प्रैक्टिस नहीं करेंगे। जब हम नमाज पढ़ते हैं तो रूहानी सुकून भी मिलता है, नमाज पढ़ते हैं पढ़ने के बाद की कैफियत और सिर्फ उसकी प्रीच करने की कैफियत में फर्क है, ठीक है। इसी तरह टाइम मैनेजमेंट करना या अपना टाइम के हिसाब से चीजों को लेके चलना, अगर मैं इसमें आपको ये कह रहा हूँ कि अगर हम अपनी प्रायोरिटीज डिफाइन कर लें और अपने एक दिन में करने के काम, एक हफ्ते में अचीव करने के काम, अपनी मीटिंग्स, अपनी अपॉइंटमेंट्स, अपनी रिक्रिएशनल पार्ट, अपनी मॉर्निंग वॉक है या इवनिंग वॉक है, जिम टाइम है या एक्सरसाइज है, फैमिली गेट टुगेदर का जो टाइम है, खाने का जो टाइम है, फ्रूट्स का जो टाइम है, अगर हम इन चीजों को डिफाइन करते हैं और इनके ऊपर एक चेक रख लेते हैं, एक लिस्ट की शक्ल में, थिंग्स टू डू की शक्ल में, तो यकीनन हम एक बेहतर तर्ज जिंदगी इख्तियार कर सकते हैं। ना सिर्फ बेहतर तर्ज जिंदगी बल्कि अपने जो ड्रीम्स हैं उनको अकम्पलिश कर सकते हैं। तो वो जो मैंने टाइटल आपसे शेयर किया ना, ताबीरें जो ख्वाब हुई, तो यकीनन हमारा टाइटल बदल सकता है, ख्वाब जो ताबीर हुए। तो हम अपने ख्वाबों को ताबीर दे सकते हैं अपनी सेल्फ अवेयरनेस के साथ, अपनी सेल्फ मैनेजमेंट के साथ, और फिर अपने टाइम मैनेजमेंट के साथ। अब जो सवाल गुलाम साबिर का है, अपनी मर्जी हासिल करने में जो भी रुकावट आ रही है उसको कैसे दूर करें। गुलाम साबिर, ये आपका सवाल नहीं, ये बहुत सारे लोगों का सवाल हो सकता है। देखिए, हम में से बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी में बहुत सारे काम फियर फैक्टर की वजह से करते हैं। बहुत सारे नमाजी हजरात, नमाज हम सब पे फर्ज है, हम सबको पढ़नी चाहिए, लेकिन हम देखो अगर बहुत सारे नमाज जो नमाज के पाबंद हैं
वो जैसे ही नमाज का वक्त होता है तो उन्हें एक बेचैनी सी रहती है कि टाइम हो गया नमाज अदा करनी है। वो उनका एक रब के साथ एक एग्रीमेंट होता है, उनका अपने रब के साथ एक मामला होता है। अगर वो समझ या कुछ खौफ का मामला होता है, कोई शौक का मामला होता है, कोई भी काम करने के पीछे हमारे कोई ना कोई मोटिव जरूर होता है, तो इबादत के पीछे भी कुछ मोटिव्स होते हैं। तो जिस तरह इबादत के पीछे कुछ मोटिव्स होते हैं और वो हमें मोटिवेशन भी देते हैं, हमें उसके लिए जहनी तौर पर तैयार भी करते हैं और हम नमाज अदा करते हैं, ठीक है। या जिंदगी में कोई भी काम हम किसी न किसी मोटिवेशन से करते हैं। तो अगर और जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनकी नमाज पढ़ने की ना पढ़ने के पीछे भी कोई ना कोई लापरवाही होती है, कोई ना कोई ऐसी उनकी नेग्लिजेंस होती है जिसको वो अपना समझ नहीं पा रहे होते, जिसकी वजह से वो इतनी तहरीक नहीं ले पाते और वो नमाज की तरफ नहीं जा पाते। ये मैंने एक मिसाल दी है, ठीक है। रुकावट हमारे जहन की है, हम अपने जहन में वो तमाम की तमाम रुकावटें दूर कर सकते हैं जो एग्जिस्ट करती हैं। बाहर कोई रुकावट एग्जिस्ट नहीं करती। अगर गुलाम साबिर यकीन जानिए, अगर बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में अगर कोई रुकावट एग्जिस्ट भी करती है ना, तो वो इतनी मुश्किल नहीं है जो अबूर ना की जा सके। असल रुकावट हमारे जहन की होती है। जब हम अपने जहन में उस रुकावट को क्रॉस करने का इरादा कर लेते हैं, तो वो रुकावट रुकावट नहीं रहती, बल्कि वो जहन की रुकावट जैसे ही खत्म होती है, जाहरी रुकावटें दूर होने के हमारे पास मंसूबे आना शुरू हो जाते हैं। किस तरह से इनको फिजल आउट करना है, किस तरह से इस ऑब्स्टेकल को अबूर करना है, तो असल रुकावट जो है ना वो जहन की है। यहाँ पे मैं आपको छोटी सी एक बात बताता हूँ, अगर हम जहन की रुकावटों को क्रॉस कर लें तो हम अपनी जिंदगी को, अपनी फैमिली की जो लाइफ है उसको भी बेहतर तौर पे मैनेज कर सकते हैं। अपनी अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों को आप टाइम दे सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो आप बहुत सारे वो काम जो आप सोचते हैं कि मुझे ये करने चाहिए, मुझे वक्त नहीं मिलता, मुझे वक्त मिले तो मैं ये कर लूँ, मुझे वक्त मिले तो मैं वो कर लूँ, सिर्फ और सिर्फ ये मेरे जहन की एक परेशानी है, एक जहन की रुकावट है। अगर मैं इस जहन की रुकावट को क्रॉस कर लूँ तो यकीनन मैं चाहे मैरिड हूं या सिंगल हूं, एक स्टूडेंट हूं या एक प्रोफेशनल हूं, जिंदगी की किसी भी स्टेज पे हूं, तो अगर मैं माइंड के अंदर उस प्रॉब्लम को एड्रेस कर सकता हूं तो यकीनन वो फिजिकली भी एड्रेस हो सकती है। मैं छोटी सी एक मिसाल देने लगा हूं और ये रियल एग्जाम्पल है। आप में से बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात जाने का मौका मिला होगा, और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात जन्नत नजीर है, किसी जन्नत से कम नहीं है, इतने खूबसूरत। और फिर शुमाली इलाका जात में पहाड़ों का एक, कुछ लोग पहाड़ों पे भी हाइकिंग करते हैं, पहाड़ों की तरफ सैर को जाते हैं। तो नेपाल की बल्कि हिंदुस्तान की एक खातून, आपको मालूम है कि नेपाल की खातून ने माउंट एवरेस्ट को अबूर किया और वो रिकॉर्ड में भी है। और इंडिया की एक खातून जिसकी टांगे नहीं थी, लंबी कहानी मैं उसको शॉर्ट कर रहा हूँ, एक ऐसी औरत जो ट्रेन हादसे में लुट पुट जाती है और जिंदगी की आखिरी कश्मकश में होती है, और उसकी टांगे ट्रेन की जो रेल होती है उस पर गुजरने वाली ट्रेन के जरिए इतनी बुरी तरह डैमेज हो चुकी होती है कि उसकी टांगे काटनी पड़ती हैं, और उसकी जिंदगी मौत की कश्मकश से उसकी जिंदगी बच जाती है और वो सर्वाइवल होती है। लेकिन जब वो सर्वाइव कर जाती है तो उस जिस तरह क्रिमिनल रिपोर्टर्स बहुत सारे केसेस फाइल करते हैं अखबार को या टीवी चैनल्स को, तो एक रिपोर्टर उस औरत तक भी पहुंचता है और वो उससे पूछता है कि आप क्या कहना चाहेंगी, और आप बच गई हैं, आपकी टांगे तो अपाहिज हो गई हैं लेकिन आपको जिंदगी दोबारा मिल गई है, तो आप क्या कहना चाहेंगे। वो कहती कि जी मुझे जिंदगी दोबारा मिल गई है ना, तो मेरा एक मकसद है। वो अपनी उस नींद के आलम में या उस तकलीफ के आलम में, उस बेजारगी के आलम में एक जुमला बोलती है कि मैं बच गई हूं तो अब मैं माउंट एवरेस्ट सर करूंगी। ये मैं एक सच्ची कहानी आपको सुना रहा हूं, और एक ऐसी औरत की कहानी है जिसकी टांगे, जिसकी जो अपनी टांगों से अपाहिज हो चुकी है, और वो अपने डेथ बेड पे ये कह रही है कि मैं माउंट एवरेस्ट सर करना चाहती हूँ। अब ये कहानी वो रिपोर्टर छापता है
और वो एक वेमेन एम्पावरमेंट एनजीओ के हाथ भी ये कहानी लगती है, और वो इस केस स्टडी पे काम करते हैं। और जब वो इस केस स्टडी पे काम करते हैं तो वो केस स्टडी जो है वो एशियन कंट्रीज के अंदर वो उनका मैगजीन जाता है उस एनजीओ का, और नेपाल की जो वो खातून माउंट एवरेस्ट सर कर चुकी होती हैं वो भी ये स्टोरी पढ़ती हैं। और देखिए जब हम इंसान कोई इरादा करते हैं ना, तो अल्लाह ताला का बड़ा कमाल हम पे होता है कि हम अच्छा सोचते हैं तो पूरी की पूरी कायनात हमारे उस अच्छेपन में शामिल हो जाती है। नेपाल से वो खातून उठती है और कहती है मैं हिंदुस्तान की इस खातून से मिलना चाहती हूँ। वो वीजा लगवाती है, वो हिंदुस्तान आती है, और हिंदुस्तान आने के बाद उस खातून से मिलती है और उसे थपकी देती है, उसे अप्रिशिएट करती है, तुम्हारी टांगे नहीं है, तुमने ये कैसे सोच लिया। और वो जब उसे कहती है कि मैं तुम्हारी इस मोटिवेशन की वजह से नेपाल से टिकट लेके तुम्हें मिलने के लिए आई हूँ, और मैं तुम्हें ये बताने के लिए आई हूँ कि तुमने माउंट एवरेस्ट सर कर लिया है। आप यकीन जानिए ये खातून जो माउंट एवरेस्ट सर कर चुकी हैं, दुनिया की बुलंद तरीन चोटी, ये एक ऐसी खातून को मोटिवेट करने के लिए आती हैं, अप्रिशिएट करने के लिए आती हैं कि बीबी मैंने तो माउंट एवरेस्ट सर किया है, तुम कर चुकी हो। और वो खातून अपने डेथ बेड पे है और उसको ये कह रही है कि तुम कर चुकी हो। कहने का मतलब ये है, और यकीन जानिए उस खातून ने अपनी आर्टिफिशियल टांगों से बाद में दुनिया की बुलंद तरीन चोटियां जहां अबूर की, वहीं उसने माउंट एवरेस्ट भी सर किया। और इस खातून को इंडियन प्रेसिडेंट ने बाद में तमगा उसने कारकर्दगी या जो भी उनका, हाँ, एक एक अप्रिशिएट एक करने का सिलसिला है, अप्रिशिएट करने का उससे सिलसिला है, नवाजा। उन्होंने उससे उसको तो नवाजा। यकीन जानिए तो यकीन इंसान की मानिए, रुकावटें एक्सटर्नल नहीं इंसान की होती, रुकावटें इंसान एक्सटर्नल की नहीं होती। रुकावटें उसके माइंड में होती हैं। अगर हम अपने माइंड से रुकावटों को अबूर कर लें तो बाहर की रुकावटें तो क्रॉस होना शुरू हो जाती हैं। ये एक कहानी नहीं है, ऐसी बीसियों कहानी है जिस तरह से लोगों ने अपने अज्म को अपनी जहनी कमजोरियों पे गलबा दिया और जिंदगी में ना सिर्फ कामयाबियां समेटी बल्कि जितना बल्कि बड़ा जितना सोच बड़ा सकते सोच थे उससे सकते थे बड़ा हासिल उससे किया। बड़ा हासिल किया। इमरान खान की इमरान कहानी खान की है, कहानी बहुत है, सारे लोग उनसे बहुत सारे इख्तलाफ कर लोग सकते उनसे हैं। खिलाफ अब्दुल कर सकते हैं। सत्तारईदी की कहानी अब्दुल सत्तारईदी की हमारे कहानी सामने हमारे मौजूद सामने है, मौजूद है। बहुत सारे लोग बहुत हैं सारे लोग हैं जिनको हम अगर जिनको हम सामने अगर देखें, सामने देखें, जिनकी जिनकी हिस्ट्री और हिस्ट्री और ऑटोबायोग्राफी को हम ऑटोबायोग्राफी देखें को हम देखें तो लगता है कि लगता है ये तो कि शुएब अख्तर हमारे सामने हैं जिनके पांव फ्लैट थे, जिन्हें डॉक्टर कहते थे कि फ्लैट पांव के लोग तेज दौड़ नहीं सकते, वो दुनिया का फास्टेस्ट बॉलर बन जाता है। ठीक है, अगर वो डॉक्टर्स की उन बातों को सामने रखता और जिंदगी गुजार देता तो वो कभी शुएब अख्तर रावलपिंडी एक्सप्रेस या फास्टेस्ट बॉलर ना बनता। उसने चैलेंज किया उस बात को जो कह दिया कि आप में तो ये है नहीं। तो मेरे ख्याल में हम अपनी रुकावटों को जब चैलेंज करना शुरू कर देते हैं तो फिर वो रुकावटें नहीं रहती नहीं बल्कि रहती, वो बल्कि हमें वो कामयाबियों के हमें जीने लगते हैं। कामयाबियों के जीने एक लगते हैं। कामयाबी हासिल एक होती है उसके बाद कामयाबी अगली हासिल होती है, उसके कामयाबी। बाद अगली सो टाइम कामयाबी। तो मैनेजमेंट टाइम के मैनेजमेंट अंदर के अंदर इज इज ऑल अबाउट ऑल अबाउट क्रॉसिंग क्रॉसिंग द हर्डल इन द द हर्डल माइंड। इन द माइंड। अगेन अगेन शुरू में मैंने गुफ्तगू शुरू की में मैंने थी, शुरू में गुफ्तगू मैंने की कहा थी, था शुरू में मैंने कहा कि था हमें अपनी कि हमें प्रायोरिटीज अपनी डिफाइन करने की प्रायोरिटीज जरूरत डिफाइन है, करने की, हमें अपने ख्वाब डिफाइन करने की जरूरत है। अगर हम अपनी प्रायोरिटीज अपने ख्वाबों को अपने डिफाइन करना ख्वाबों को सीख जाएं डिफाइन करना और सीख जाएं उन और उन डिफाइन डिफाइन किए हुए ख्वाबों को किए हुए अपनी ख्वाबों को जिंदगी अपनी की टाइमलाइन में जिंदगी की मेजर करना टाइमलाइन शुरू में कर मेजर दें करना कि शुरू कर दें जिंदगी कि अल्लाह ताला ने अगर जिंदगी अल्लाह दी ताला ने जो दी तो जिंदगी के वो इस जिंदगी स्टेज के के इस ऊपर मैं स्टेज इंशाल्लाह ये के ऊपर मैं कामयाबी इंशाल्लाह ये कामयाब समेटूंगा या समेटूंगा समेटूंगी, या तो मुझे समेटूंगी। उसके लिए तो मुझे कोशिश उसके करना लिए है। कोशिश करना है। देखिए देखिए कामयाबी कामयाबी भी मेहनत मेहनत करने करने वालों वालों को मिलती है। को मिलती है। आप आप हराम लोगों को हराम कामयाब नहीं लोगों को देखेंगे, कामयाब नहीं देखेंगे, या तो या वो तो सोने का चमचा वो लेके सोने का पैदा हुए चमचा लेके होंगे, पैदा हुए होंगे, लेकिन लेकिन जो रियल जो रियल पंच दुनिया को अगर किसी पंच ने दुनिया दिया है को ना, अगर वो किसी ने अपनी दिया है ना, मेहनत वो से अपनी दिया है, मेहनत से दिया है, अपने चैलेंजेस को अपने कबूल चैलेंजेस करने से को दिया दूर है करने से दिया है और आगे बढ़ने से और दिया आगे है। बढ़ने से दिया है। आप फैसला कर आप लें फैसला कर लें और मेरी और ऑडियंस फैसला मेरी कर ऑडियंस ले, फैसला कर तो ले। जो तो कुछ भी हम जो जिंदगी कुछ भी में हम अचीव करना जिंदगी में चाहते अचीव हैं करना चाहते हैं वो वो
आसानी के साथ हमारी तरफ दौड़ेगा, लेकिन हमें जो दरमियान में रुकावटें हैं उनको क्रॉस करने के लिए प्लान करना है, टाइम मैनेज करना है, और जब टाइम मैनेजमेंट करेंगे तो यकीनन हम लाइफ मैनेजमेंट करेंगे, और लाइफ मैनेजमेंट में अपनी जिंदगी में वो तमाम की तमाम खुशियां, तमाम कामयाबियां, तमाम कामरानियां हम समेट सकते हैं जो हम सोच सकते हैं। और टाइम मैनेजमेंट इज ऑल अबाउट माय हर्डल, मैं और आप अपने माइंड हर्डल्स को क्रॉस करें और अपने 24 घंटों को खूबसूरती से मैनेज करें। इन 24 घंटों में हम इतने काम कर सकते हैं। मेडिकल साइंस ये कहती है कि इंसान जो जितना बर्डन अपने जिस्म पे फिजिक के हवाले से बात कर रहा हूँ डालेगा उतने ही इसकी टेम्परामेंट डेवलप होना शुरू हो जाएगा। मींस कि हम कह सकते हैं कि जी लोग 8 घंटे काम करते हैं, कामयाब लोग 14 घंटे काम करते हैं, ठीक है। तो अगर आप जिंदगी में वाकई कामयाबी और अपने हालातों वाकया चैलेंज देना चाहते हैं तो आप 8 घंटे काम मत कीजिए, आप 14 घंटे काम कीजिए, ठीक है। और जब आप जिंदगी में एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो जिंदगी भी आपको एक्स्ट्रा देगी, तो आप यकीनन उन तमाम ऑब्जेक्टिव्स को मीट करेंगे जो आप सोच सकते हैं। लेकिन अगर हम रवायती जिंदगी गुजारेंगे तो फिर रवायती जिंदगी के अंदर एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। एक्स्ट्रा अचीव करने के लिए एक्स्ट्रा करना पड़ता है, एक्स्ट्रा एफर्ट डालनी पड़ती है। और अगर हम एक्स्ट्रा एफर्ट डालेंगे, 24 घंटे मेरे पास है, 24 घंटे आपके पास है, और 24 घंटे हम सबके पास है, ठीक है। बारिश इस तमीज के बगैर बरसती है कि बारिश का पानी फूलों पे जाके गिरेगा या झाड़ियों पे या किसी रूढ़ी पे गिरेगा, ठीक है। तो बारिश बराबर बरसती है, जर्फ जर्फ की बात, बाज की झाड़ियों में भी फूल उगल पड़ते हैं, और कभी कभार फूलों के गुलदस्तों में भी वो फूल अपनी वो रहनाई को हासिल नहीं कर पाते जो उन्हें करनी चाहिए। तो जिंदगी के 24 घंटे उस बारिश की मानद है जो मुझे और आप और हम सबको मिले हुए हैं अल्लाह ताला की नेमत की शक्ल में। अब हमें डिफाइन करना है कि हम इन 24 घंटों को मैनेज कैसे करते हैं, और इन 24 घंटों में कुछ हिस्सा अपनी जात के लिए, कुछ हिस्सा अपने क्रिएटर, अपने खुदा, अपने मालिक, अपने अल्लाह के लिए, कुछ हिस्सा अपने वालदैन के लिए, कुछ हिस्सा अपनी फैमिली के लिए, औलाद के लिए, कुछ हिस्सा अपनी सेहत के लिए, और जिंदगी का एक हिस्सा हम अपने काम को देते हैं। और उस एक हिस्से को जिसे मैं प्रोफेशन कहता हूँ, कारोबार कहता हूँ, अगर उसमें थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा करें तो यकीनन हम एक्स्ट्रा अचीव करेंगे, और एक्स्ट्रा अचीवमेंट के साथ हम अल्टीमेटली अपने मकसद, अपने गोल को पा लेंगे, और फिर ये लाइन उल्टी हो जाएगी, ताबीरें जो ख्वाब हुई बल्कि ये हो जाएगा ख्वाब जो ताबीर हुए। थैंक यू सो मच सर, आपने हर चीज हमें जो है सवाल पूछने के बगैर ही सब कुछ क्लियर कर दिया। अगर मैं आपका ये पूरा लेक्चर जो है उसको वाइंड अप करने की कोशिश करूं तो मुझे जो समझ आया कि सबसे पहले हमने अपनी प्रायोरिटीज जो है उनको डिफाइन करना है कि हमारे ड्रीम्स क्या हैं और मैंने करना क्या है। कि हिस्सा मुझे आपकी आवाज प्रॉपर नहीं आ पा रही, लेकिन क्योंकि दौरानिया हमारे बता रहा है कि हम प्रोग्राम के आखिरी चंद मिनट्स में हैं, तो मैं ये कहूंगा कि मैं और आप और वो लोग जो हमें इस वक्त सुन रहे हैं ये सुनेंगे, क्योंकि इल्मी हब की ये तमाम की तमाम जो सेशंस हैं, रिकॉर्डिंग हैं, ये उनके फाइल पे इवेंट्स की शक्ल में मौजूद है। तो मैं ये कहूंगा कि मैं मुझे और आपको और वो तमाम लोग जो हमें सुन रहे हैं, हमें अपनी स्ट्रेंथ को जानने की जरूरत है, अपने मकासद को सोचने की जरूरत है। जिंदगी में आज की जो जिंदगी है टेक्नोलॉजी के मरहूने मिन्नत है, इस टेक्नोलॉजी की वजह से, डिजिटलाइजेशन की वजह से बहुत सारी चीजें मेरे लिए और आपके लिए आसानी पैदा कर रहे हैं, तो हमें इन आसानियों से फायदा उठाना चाहिए। देखिए पहले बहुत सारी स्किल्स, बहुत सारी ट्रेनिंग के लिए हमें कोर्सेज करना पड़ते थे, हमें बकायदा किसी कोर्स में एनरोल होना पड़ता था, 6 महीने के बाद जाके हम उस काबिल होते थे, उस स्किल को डिलीवर करने के काबिल या उस स्किल को एग्जीबिट करने के काबिल। इस डिजिटलाइज्ड ईरा के अंदर चीजों का जो स्पैन है वो शॉर्टन होता जा रहा है। वो जो एक हवा था ना कि पता नहीं क्या होगा, डिजिटलाइज्ड टाइम ने उसको
वेव आउट कर दी है, चीजें आसान हो गई हैं। आप आज हॉवर्ड का लेक्चर भी यूट्यूब पे सुन सकते हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का लेक्चर भी यूट्यूब पे मौजूद है, लम्स का लेक्चर भी यूट्यूब पे मौजूद है, और बहुत सारे सेशंस इल्मी सिटी के पोर्टल पे और बहुत सारे इस तरह के जो लर्निंग पोर्टल्स हैं वहाँ पे मौजूद हैं। जरूरत सिर्फ सीखने वालों की है। मेरे और आप में से कितने लोग हैं जो नई चीजें सीखना चाहते हैं, नई स्किल्स अडॉप्ट करना चाहते हैं, नया नॉलेज लेना चाहते हैं? तो नॉलेज भी है, स्किल्स भी है, मोटिवेशनल कहानियां भी मौजूद हैं। अब मुझे और आपको अपनी प्रायोरिटीज डिफाइन करनी है और अपने टाइम को मैनेज करना है। अगर हम 24 घंटे में से अगर 15 से 20 मिनट या आधा घंटा या इवन एक घंटा प्रोडक्टिवली सोशल मीडिया पे दें, यूट्यूब के ऊपर या फेसबुक के ऊपर या जो दूसरे लर्निंग पोर्टल से वहां पे जाके, तो हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। कुछ उन सीखी हुई चीजों को जो लोग हमारे इर्द गिर्द सराउंडिंग में किसी मकाम पे हैं और किसी ना किसी डेजिग्नेशन में उनको एक्सरसाइज कर रहे हैं, उनके साथ हम मिलके उस नॉलेज को जो हमने ऑनलाइन से सीखा है और जो एक्चुअली हैपनिंग हो रही है उनके साथ रिलेट कर सकते हैं और अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकते हैं। आज की दुनिया टेक्नोलॉजी की दुनिया है और टेक्नोलॉजी के साथ हम चलेंगे तो कामयाब है, अगर हम टेक्नोलॉजी को जुटलाएंगे तो फिर हमारा मेरे ख्याल में अल्लाह ही हाफिज है, क्योंकि ये आसानियां इंसान के लिए हैं और इंसान इनसे फायदा उठाएगा तो इंसान का फायदा नहीं होगा बल्कि सोसाइटी का फायदा होगा। तो हमें इस मैनेजमेंट के फलसफे को समझने, और एक लाइन में अक्सर कहा करता हूं, इफ वी फेल टू प्लान इट मींस वी आर प्लानिंग टू फेल, एंड इन द सेम मैनर आई एम सेइंग इफ वी फेल टू मैनेज आवर टाइम देन ऑब्वियसली टाइम विल पास और हमारी भी हसरतें, हमारी भी ख्वाहिशें हमारे ही वहमो गुमान में रह जाएंगी और शायद वक्त गुजर जाए और हम उनका एक हसरत लें कि हम काश पछतावे की जिंदगी गुजारें और काश का वर्ड यूज करें, काश मैं ऐसा करता, काश ऐसा होता। तो ये काश की जिंदगी नहीं गुजारनी, हमें अपनी मंजिल को अचीव करना है और रोल मॉडल बनना है और दूसरों के लिए अच्छी मिसाल छोड़नी है। तो यकीनन बहुत सारे लोग इस काश के फलसफे से निकल के अकम्पलिशमेंट अचीवमेंट के फलसफे में आ जाएंगे और छोटी छोटी कामयाबियां बड़ी कामयाबी की तरफ हमें लेके जाती हैं। और आज हम अगर मैनेजमेंट का फलसफा समझ जाए और अपनी जिंदगी में टाइम को मैनेज करना शुरू कर दें तो यकीनन हम बहुत सारी कामयाबियां समेट सकते हैं, न सिर्फ अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए और अपने मुल्क के लिए। थैंक यू सो मच सर। सर मेरी आवाज आ रही है आपको? थैंक यू सर, आपने हमें अपना वक्त दिया, आपने इल्मी सिटी के प्लेटफॉर्म पे आए और हमें अच्छे से जो है टाइम मैनेजमेंट के बारे में बताया। मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। इंशाल्लाह एक दोबारा आपसे किसी नए सेशन में जरूर मुलाकात होगी। और मुझे जो है आपके पूरा लेक्चर जो था, आपने हर चीज हमारे पूछने के बगैर ही सब कुछ अच्छे से डिफाइन कर दिया। तो मुझे जो समझ आई सबसे ज्यादा कि हमने अपनी प्रायोरिटीज को डिफाइन करना है, उसके बाद हमने अपना टाइम मैनेज करना है और अपने माइंड की जो हर्डल्स हैं उनको क्रॉस करना है, तो कोई भी चीज जो है किसी भी सक्सेस पे हम पहुंच सकते हैं। थैंक यू सो मच, एक दफा फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद थे सर उमर नजीर साहब, जो कि ब्रॉडकास्टर भी हैं, ट्रेनर भी हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर भी डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में काम कर रहे हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। माय प्लेजर। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।